वेलकम टू माय कुकिंग चैनल। आज मैं आपसे खांसी को ख़त्म करने के लिए एक रेमेडी लेकर आई हूँ। सिर्फ दो चीज़ों से ये कावा हम बना सकते हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी है तो आप घर में मौजूद सिर्फ दो चीज़ों से ये कावा बनाएं, बहुत हद तक फ़र्क पड़ेगा। स्टार्ट करते हैं वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक पैन में हम पानी ऐड करेंगे। फुल 1 कप पानी ऐड करेंगे और इसमें 3 से 4 लौंग ऐड करेंगे और कुछ पुदीने के पत्ते ऐड करेंगे। इस पानी को हम इतना बॉईल करेंगे कि आधा कप पानी का रह जाए और इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। तकरीबन 5 से 8 मिनट इस पानी को बॉईल करना है। आप देख सकते हैं पानी का कलर चेंज हो गया है। अब इसको हम कप में ऐड करेंगे स्ट्रेनर से। आप देख सकते हैं ये फुल कप था, हाफ कप रह गया है।